अपना AK-47 भाई निकाल दिया अपने वाइल्ड एलिफेंट को, और चाचा जी ट्रैक्टर लेके आगे चल रहे हैं हम पीछे। अब वो चली जाएगी दुकान पे और ये रहेगी घर पे। अपना AK-47 वाइल्ड एलिफेंट को निकाल दिया। आप देखे होंगे बहुत ही खतरनाक निकली। ट्रैक्टर में पूरा तिरछा हो गया था खेत में ट्रैक्टर पूरा अपना। चलिए आज का वीडियो यहीं तक, दूसरी वीडियो में फिर मिलेंगे।